Hello my dear students, today we are starting with our next practical test for the pharmacology. It is a chi square test. Myself, Miss Nehal Zakurkar, working in a department of pharmacology, Swery College of Pharmacy, Pandharpur. Then what is mean by chi square test? The term chi square test is also known as a x square test, which will be represent certain types of statistical hypothesis testing. What we will do in this, we will compare the distribution of a plain text and a descriptive cipher text. The lowest value of the test means highest probability. The t-square test is developed by the statistician Sir George Arie and the Professor Merriman. Those work is criticized by the Carl Persson in the 19th century. Then chi-square test is used to determine whether there is a statistically significant difference between expected frequency and the observed frequency in one or more category of a so-called contingency table. मतलब chi-square test में हम क्या करते हैं, जो भी हमने सैंपल निकाला है वो जो भी पॉपुलेशन है उसके साथ कंपेयर करते हैं और उसमें हम फाइंड आउट करते हैं कि उसमें से कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस है या नहीं है. व्हाट इज द एप्लीकेशन ऑफ द ची स्क्वायर टेस्ट इन सॉल्विंग द मॉडर्न क्रिप्टोग्राफिक प्रॉब्लम क्रिप्टो एनालिसिस एंड इन बायो इन्फॉर्मेटिक्स. Chi-square test is used to compare the distribution of certain properties of the genes belongs to different categories. मतलब जो भी हमें text मिलता है, what is mean by cryptographic? जो भी हमें text मिलता है वो होता है coding formula में और उसे समझ के उसे divide करने में और distribute करके उसके test करने में और वो data जो मिला है वो significant है या नहीं है वो बताने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ची स्क्वायर टेस्टिंग. एंड जो भी बायो इन्फॉर्मेटिक्स में हमें सर्टेन जीन्स की प्रॉपर्टी मिलती है वो वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होती है डिफरेंस अपॉन द कैटेगरीज लाइक वेरियस डिसीज्ड जीन्स वेरियस जीन्स हैविंग द वेरियस डिफरेंट क्रोमोजोम्स उनमें से अलग अलग जीन्स को अलग अलग कैटेगरी में डाल के उसकी स्टडी करने के लिए हमें क्या हेल्पफुल होता है, ची स्क्वायर टेस्ट. Then what are the various steps involved while we are solving the chi square test? Here there is a 5 steps are involved while calculating the chi square test. In that first step, set up the null or alternative hypothesis. Second, construct the contingency table for the data. Third, calculate the degree of freedom. Fourth, calculate the c critical value. And 5, compare the x calculated value with the F critical value. मतलब हमें क्या करना है, first एक में हमें एक hypothesis set करना है, second different different value डाल के हमें contingency table बनाना है, बाद में हमें degree of freedom calculate करना है, C critical value calculate करनी है और जो C critical value मिलती है उसे हमें compare करना है जो भी हमें chi square testing का equation solve करने के बाद जो value मिलती है उससे और वो सब करने के बाद उससे एक कंक्लूजन निकालना है. देन माय डियर स्टूडेंट, बी रेडी विद द पेन नोटबुक एंड कैलकुलेटर फॉर द प्रैक्टिसिंग द क्वेश्चन. मतलब हम क्या करेंगे, एक क्वेश्चन लेंगे और उसे स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते जाएंगे, वो आपके लिए इजीली अंडरस्टूड होगा. देन वी विल टेक द एग्जाम्पल. वन मशीन विल रैप द कैप्सूल ब्लिस्टर इन अ बॉक्स at a random manner. If we count the blister in a population which is having the number 1600 and observe the following number of the capsule blister of an individual drug, then calculate, could it be that the suit are equally like or this discrepancy is too much to be randomized. मतलब यहाँ पे हमने एक मशीन कंसिडर की है, वो मशीन क्या करती है, अलग अलग ब्लिस्टर को बॉक्स में पैक करती है
उसके लिए वहाँ पे चार अलग अलग टाइप के ड्रग है, मतलब अलग अलग ड्रग की ब्लिस्टर है, और वो मशीन उसे पैक करते जाती है। टोटली हमारा पॉपुलेशन कितना था, 1600। उसमें से हमने रैंडमली कुछ बॉक्सेस उठाए हैं, तो हमें बताना है कि जो भी हमने रैंडमली सैम्पलिंग किया है और जो भी हमारे पास डाटा है वो उस पॉपुलेशन को ट्रूली रिप्रेजेंट करता है या नहीं। देन वन टेबल इज़ प्रोवाइडेड वेयर वेरियस कैटेगरीज ऑफ द ड्रग कैप्सूल ब्लिस्टर इज गिवन एंड द नंबर ऑफ टोटल कैप्सूल ब्लिस्टर। देन व्हाट इज़ द फर्स्ट स्टेप, सेट अप द नल एंड अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। देन फॉर अबव इक्वेशन और अबव एग्जाम्पल वी हैव टू सेट द हाइपोथेसिस। वेयर देर इज अ फर्स्ट हाइपोथेसिस दैट इज अ नल हाइपोथेसिस, व्हाट इट से द μ1 μ2 μ3 μ4, मतलब जो भी हमें ऊपर चार सैंपल मिले हैं वो चार सैंपल एक तो इक्वल है और उसे बोलते हैं नल हाइपोथेसिस। और एच नेक्स्ट हाइपोथेसिस दैट इज एच ए, मतलब जो भी सैम्पलिंग हमने किए हैं वो इक्वल नहीं है और वो अलग अलग रिप्रेजेंट करते हैं। देन नल हाइपोथेसिस वी से ऑल द ग्रुप्स आर रिप्रेजेंट द सेम सैम्पल, मीन्स देर इज अ नो एनी वेरिएशन इन अ सैम्पल। डोंट वॉट यू हैव टू डू, इन अ सेकेंड स्टेप वी हैव टू कंस्ट्रक्ट द कंटीजेंसी टेबल फ्रॉम द डाटा, मीन्स टू सॉल्व द ची स्क्वायर टेस्ट वी हैव वन फॉर्मूला और वन इक्वेशन दैट इज अ ओ माइनस ई ब्रैकेट स्क्वायर डिवाइडेड बाय ई। वॉट इट रिप्रेजेंट द ओ, ओ इज अ ऑब्जर्व फ्रिक्वेंसी, मतलब जो हमें एक्चुअल वैल्यू मिली है वो। देन ई विल एक्सपेक्टेड फ्रिक्वेंसी। देन वन टेबल इज गिवन वेयर देर इज अ वेरियस ड्रग, मीन्स अवर कैटेगरीज ऑफ द ड्रग और कैप्सूल ब्लिस्टर। एंड इन नेक्स्ट साइड देर इज अ स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर टू सॉल्व द इक्वेशन। वॉट इज अ ऑब्जर्व फ्रिक्वेंसी दैट इज इट सेल्फ ऑब्टेन फ्रॉम द इक्वेशन। देन एक्सपेक्टेड फ्रिक्वेंसी द टोटल नंबर प्रोवाइडेड इन इक्वेशन डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। देन ओ माइनस ई वेयर वी हैव टू माइनस रो फर्स्ट फ्रॉम द रो सेकेंड। देन ओ ई ब्रैकेट स्क्वायर, मतलब जो थर्ड टेबल में जो वैल्यू आती है उसका हमें क्या करना है, स्क्वायर लेना है। देन नेक्स्ट फिफ्थ रो विल रिप्रेजेंट ओ ई ब्रैकेट स्क्वायर डिवाइडेड बाय ई। उसमें हमें जो फोर्थ रो में वैल्यू मिली है उस वैल्यू को डिवाइड करना है जो भी वैल्यू सेकेंड रो में है उससे। और ये सब टेबल कंप्लीट करने के बाद जो टेबल हमारे हाथ में आएगा उसे हम बोलेंगे कॉन्टीजेंसी टेबल। देन वाइल सॉल्विंग द स्टेप बाय स्टेप इक्वेशन वी गॉट द कॉन्टीजेंसी टेबल। हियर ओ इज इटसेल्फ प्रोवाइडेड बाय द इक्वेशन। देन ई इज गॉट आफ्टर द कैलकुलेशन, मतलब जो इक्वेशन में बताया है टोटल ब्लिस्टर इन अ पॉपुलेशन इज 1600। ये टोटल ब्लिस्टर के नंबर है जो ब्लिस्टर उस मशीन ने पैक किए हैं। हमें क्या करना है, उसमें से कितने कैटेगरीज के ड्रग है उसे उस ब्लिस्टर को डिवाइड करना है। उसके बाद जो एक वैल्यू आएगी उसे बोलेंगे ई। देन ओ माइनस ई ऑब्जर्व फ्रिक्वेंसी माइनस एक्सपेक्टेड फ्रिक्वेंसी। देन उस सब का स्क्वायर करना है और उसको बाद में एक्सपेक्टेड फ्रिक्वेंसी से डिवाइड करना है। जो भी हमें नीचे वैल्यू मिलेगी वो सब वैल्यू को हमें एक साथ मिलाना है, उसका सम करना है। वो जो वैल्यू आएगी उसे बोलेंगे एक्स स्क्वायर और द ची स्क्वायर इक्वेशन वैल्यू। हमें वैल्यू मिली है 15.83। देन नेक्स्ट स्टेप और थर्ड स्टेप वी हैव टू कैलकुलेट द डिग्री ऑफ फ्रीडम। देन व्हाट इज द फॉर्मूला टू कैलकुलेट द डिग्री ऑफ फ्रीडम, दैट द डी एफ इज इक्वल टू के माइनस वन, वेयर के इज इक्वल टू नंबर ऑफ कंडीशंस इन स्टडी। मतलब जो भी हमें इक्वेशन मिली है उसमें से उन्होंने कितने हमें नंबर दिए हैं और कितने नंबर के सैंपल उन्होंने उसमें दिए हैं। जो हमें इक्वेशन मिला है उसमें और जो हमें क्वेश्चन मिला है उसमें
चार अलग अलग टाइप के सैंपल हैं, तो हमारा के होगा 4. सो टू कैलकुलेट द डिग्री ऑफ फ्रीडम, 4 - 1 इज इक्वल टू 3. एंड व्हाट इज अवर पी वैल्यू, दैट इज 0.05. ये जो इक्वेशन में इटसेल्फ दी है. देन व्हाट इज अवर डिग्री ऑफ फ्रीडम इज 3. देन कैलकुलेट द सी क्रिटिकल वैल्यू. टू कैलकुलेट द सी क्रिटिकल वैल्यू वी हैव टू गो थ्रू द ची स्क्वेयर टेस्ट चार्ट. देन वॉट वी हैव टू डू, वी हैव टू टेक द पी वैल्यू ऑन अ एक्स एक्सिस. मतलब हमें जो एक्स एक्सिस है उसको, मतलब जो आड़ा रो है उसको पी वैल्यू से काउंट करना है. हमारी पी वैल्यू है 0.05. देन हमें वाई एक्सिस पे देखना है, वाई एक्सिस पे देखना है हमें व्हाट इज़ द डी एफ वैल्यू और डिग्री ऑफ फ्रीडम वैल्यू, और ये दोनों को जाके मिलाना है. जो पॉइंट मिलेगा हमें और जो नंबर आएगा उस नंबर को हम बोलेंगे सी क्रिटिकल वैल्यू. और ये सी क्रिटिकल वैल्यू हम इस चार्ट के हिसाब से मिलती है 7.81. देन व्हाट इज द फिफ्थ स्टेप, वी हैव टू कंपेयर द एक्स स्क्वायर कैलकुलेटेड वैल्यू विद द एफ क्रिटिकल वैल्यू एंड स्टेट द कंक्लूजन. जो भी हमारी कैलकुलेटेड ची स्क्वायर वैल्यू आई है वो है 15.83, और उसे हमें कंपेयर करना है एफ क्रिटिकल वैल्यू से और सी क्रिटिकल वैल्यू से. जो हमें चार्ट के हिसाब से मिली है वो है 7.81. हेंस एक्स स्क्वायर वैल्यू इज ग्रेटर देन द एफ क्रिटिकल वैल्यू और सी क्रिटिकल वैल्यू. हेंस वी विल रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस. मतलब जो हमें वैल्यू मिली है एक्स स्क्वायर की, वो वैल्यू जो हमें क्रिटिकल वैल्यू के टेबल से मिली है उस वैल्यू से बहुत बड़ी है. मतलब उसमें बहुत डिफरेंस है. इसीलिए हम ये नहीं बोल सकते कि जो भी हमने रैंडमली सैंपल कलेक्ट किए हैं वो इक्वली रिप्रेजेंट करता है पॉपुलेशन को. सो हियर विल फेल इन अ नल हाइपोथेसिस. थैंक यू. इफ यू आर हैविंग एनी क्वेरी, डोंट हेजिटेट टू मेल मी ऑन snehalchakorkar@gmail.com. Thank you.